नज़र ही नहीं आ रहा। अंदर से लाइट खोलो, इसकी लाइट खोलो। बस खत्म हो जाएगा, दूध भी गया। ठीक है ठीक है। इसके साथ क्या हुआ था शहबाज भाई? यार इसकी वालदा जो है वो फौत हो गई थी, 3 दिन की 4 दिन की थी। और उसकी वालदा का नाम था ब्लैक क्वीन। तो वो अल्लाह को प्यारी हो गई। फिर ये जो है शहजादी नाम रखा है इसका दोबारा से। और अब इसको फीडर पे दूध पिलाते हैं जिस तरह आप देख रहे हैं। तो खुद उसके पीछे भागती है। और अभी ये कितने महीने की है? अभी ये हमारे पास अभी 1 महीने की है। 1 महीने हुए इसको। ये देखो नाश्ते बोतल के पीछे घूमती रहेगी, इसको आके दूसरे ये देखो और दूध पिलाऊंगा वो बोलती और खड़ा होने दो। अब ऊपर शहजादी। हाँ माशाल्लाह। क्या पिला रहा है? अब तो कोई है ही नहीं। होते क्या करें, मोटरसाइकिल चढ़ा मत। मोटरसाइकिल गिरा देगी। हिरन लग रही है जगह, हिरन माशाल्लाह।